बच्चों, ये टाइगर है। टाइगर को हिंदी में बाघ कहते हैं। टाइगर यानी कि बाघ। बच्चों, ये स्फिंक्स कैट है। स्फिंक्स कैट को हिंदी में स्फिंक्स बिल्ली कहते हैं। स्फिंक्स कैट यानी कि स्फिंक्स बिल्ली। बच्चों, ये लॉयन है। लॉयन को हिंदी में शेर कहते हैं। लॉयन यानी कि शेर। बच्चों, ये कॉगर है। कॉगर को हिंदी में कॉगर ही कहते हैं। कॉगर यानी कि कॉगर। बच्चों, ये पैंथर है। पैंथर को हिंदी में तेंदुआ कहते हैं। पैंथर यानी कि तेंदुआ। बच्चों, ये प्यूमा है। प्यूमा को हिंदी में पहाड़ी शेर कहते हैं। प्यूमा यानी कि पहाड़ी शेर। बच्चों, ये स्नो लेपर्ड है। स्नो लेपर्ड को हिंदी में हिम तेंदुआ कहते हैं। स्नो लेपर्ड यानी कि हिम तेंदुआ। बच्चों, ये लिंक्स है। लिंक्स को हिंदी में लिंक्स ही कहते हैं। लिंक्स यानी कि लिंक्स। बच्चों, ये सैंड कैट है। सैंड कैट को हिंदी में रेत बिल्ली कहते हैं। सैंड कैट यानी कि रेत बिल्ली। बच्चों, ये क्लाउडेड लेपर्ड है। क्लाउडेड लेपर्ड को हिंदी में धूमिल तेंदुआ कहते हैं। क्लाउडेड लेपर्ड यानी कि धूमिल तेंदुआ। बच्चों, ये सर्वल है। सर्वल को हिंदी में सेवक बिल्ली कहते हैं। सर्वल यानी कि सेवक बिल्ली। बच्चों, ये बॉब कैट है। बॉब कैट को हिंदी में बॉब बिल्ली कहते हैं। बॉब कैट यानी कि बॉब कैट। बच्चों, ये कैराकल है। कैराकल को हिंदी में कैराकल ही कहते हैं। कैराकल यानी कि कैराकल।